हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए लेकर के आई हूँ फेब्रवरी का बहुत ही यूज़फुल और हेल्थफुल काढ़ा, जो कि हम सभी को पीना चाहिए इस महीने में। क्योंकि लगभग सभी लोगों को जो है खांसी जुकाम या गले में खराश होने लगती है, क्योंकि ठंड जाने वाली होती है फ्रेंड्स। तो हम लोग जो है कपड़े कम पहनना शुरू कर देते हैं ठंड के, और जो है थोड़ा सा गर्मियों का खाना शुरू कर देते हैं। जैसे कि मैंने भी कल दही खा ली थी शाम को, तो मेरा गला थोड़ा ख़राब होने लग गया। तो मेरे गले ख़राब में मैं हमेशा ही ये चीज़ यूज़ करती हूँ, जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही यूज़फुल काढ़ा है, आप एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले गर्म पानी रखने के बाद मैंने इसमें गुड़ डाल दिया है फ्रेंड्स। अब मैं इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल रही हूँ। अब मैं इसमें जीरा ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। जीरा हमारे पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमारे छाती में, चेस्ट में जो भी कफ जमा होता है उसको जीरा और अजवाइन हटा देते हैं फ्रेंड्स। अब मैं इसमें थोड़ी सी सौंफ ऐड कर रही हूँ फ्रेंड। सौंफ जो है पाचन के लिए बहुत ही अच्छा है, और जो भी हम इसमें गरम गरम चीज़ें डाल रहे हैं ना फ्रेंड्स, उसको ये मेंटेन करेगा सौंफ। इसलिए सौंफ डालना बहुत ही ज़रूरी है। कोई भी आप काढ़ा बना रहे हैं उसमें गरम चीज़ें डाली जाती हैं, तो थोड़ी सी ठंडे तासीर वाली ये सौंफ ज़रूर ऐड कीजिएगा फ्रेंड्स, जैसे मैंने ऐड करी है। अब हम इसको उबलने देंगे। अभी मैं 2 चीज़ें इसमें और ऐड करूँगी फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को आगे तक देखते रहिए। फ्रेंड्स, अब मैं इसमें मुनक्का ऐड करने जा रही हूँ। मुनक्का सेहत के लिए बहुत अच्छा रहता है, सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा रहता है मुनक्का। ये आपके कफ को जल्दी ही पिघलाकर, और जो सर्दी गले खराश से जो हमें फ़ीवर शुरू होने लगता है ना फ्रेंड्स, उसके लिए मुनक्का बहुत ही फ़ायदेमंद है। मुनक्का जो है आपको कफ से भी निजात दिलाएगा और फ़ीवर से भी निजात दिलाएगा। अब मैं इसमें 1 चुटकी यानी कि 1 पिंच काला नमक ऐड कर रही हूँ। ये भी इन सब काढ़े के साथ काला नमक ज़रूर डालना चाहिए फ्रेंड्स। अब देखिए ये काढ़ा उबलने लगा है फ्रेंड्स। मैंने इसमें 1 तुलसी का पत्ता भी ऐड किया है, शायद वो वीडियो में स्किप हो चुका है। मैंने 1 तुलसी का पत्ता डाला है, आप देख सकते हैं उबलने में ग्रीन ग्रीन पत्ता नज़र आ रहा है। और इसमें थोड़ी सी अदरक का एक टुकड़ा भी ऐड किया है फ्रेंड्स, क्योंकि ये देखिए उबलने में सब चीज़ें धीरे धीरे ऊपर आके नज़र आ रही हैं। ये है अदरक और तुलसी का पत्ता, सौंफ, जीरा, और जो हमारा गुड़ है ना फ्रेंड्स, वो बिल्कुल की तरीके से इसमें घुल चुका है। चलिए अब हम इसको ऑफ़ कर देते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ये लगभग हमारा काढ़ा तैयार हो चुका है। करीब आपको 5 से 7 मिनट तक इसको उबालना है, पकाना है। उसके बाद आपको इसे एक गिलास में छान लेना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने इसे इस गिलास में छान लिया है। तो बताइए कैसी लगी मेरी आपको ये वीडियो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर विद योर फ्रेंड्स। थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।